वेलकम इन अनदर वीडियो ऑफ इंटरनेट ऑफ थिंग्स स्टूडेंट। लास्ट लेक्चर में हमने सीएनसी मिलिंग मशीन का डिटेल स्टडी किया था, तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम यूनिट 3 का जो पार्ट बी है, दैट इज चैप्टर नंबर 7 विच इज़ द प्रोटोटाइपिंग ऑनलाइन कंपोनेंट्स, तो इसका हम स्टडी करेंगे। उसमें फर्स्ट हम एपीआई का डिटेल में स्टडी करेंगे, तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। So first we take the introduction. So in which each component has a critical part to play. अगर आप IoT का कोई project कर रहे हो तो उसमें जो भी components use होंगे like sensors, actuator, controller is there. So each part will play a important role in that project. So the physical and the design object ties into the design principle of context. तो जो भी आप physical design form करोगे, ओके, एंड ऑब्जेक्ट्स, डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स आर यूज इन दैट डिज़ाइन, सो ईच ऑब्जेक्ट विल बी अ हैज़ इट्स प्रिंसिपल डिज़ाइन। द कंट्रोलर हैज़ एसोसिएटेड इलेक्ट्रॉनिक्स दैट अलोस टू सेंस एंड एक्ट ऑन द रियल वर्ल्ड, ठीक है। तो उसमें जो कंट्रोलर यूज़ होगा, ठीक है, एंड जो इलेक्ट्रॉनिक्स कॉम्पोनेंट्स लाइक सेंसर्स, एक्चुएटर्स, so the sensors will actually sense the environmental or real world data and that convert into the real time signal and that will be given to the this controller and the controller will process it and it is given to the actuator and the actuator will actually execute the output. So the internet adds the dimension of communication, ठीक है। तो इसमें जो internet है, so that internet or the wi-fi is used, so through that the communication will be happen into these different devices like sensors, the controller and the actuator, because they are connected through the internet. So the data will be exchanged in the form of internet. So next one is the network allows the device to inform you or the others about the events or gather the data, let you act on the real time. So usme jo network use hoga, that is internet, so that will inform you or the others about the events that can be a happen, ठीक है। अगर आपने कुछ एप्लीकेशन बनाया होगा, that can be a control through a mobile app, so that the event that can be happen, so that will inform you on the mobile device like that. So similarly it extends your reach so you can control or activate the things afar. So these are the some points regarding the introduction. Then we'll see the actual syllabus, that is first topic is our API. So the question will be asked, what is an API? Explain the concept of matching and scraping of API. So first we'll study what is meant by API. So getting started with an API, the most important part of a web service is the API. With regards to the Internet of Things device, its application programming interface, the long form of this API is the application programming interface, ठीक है। तो जो वेब सर्विस है, वेब सर्विसेस में मेन पार्ट जो है वो API, that is application programming interface with regard to this IoT devices. So an API is a way of accessing a service that is targeted at the machine rather than the people. So API jo use hota hai, that will be used for accessing the different services on the targeted machine. So if you think about your experience of accessing an internet service, you might follow the number of steps. To yahan pe ek example diya hai, theek hai. So for example, to look at the friend's photo on Flickr, you might to do the following things or following steps, ठीक है। अगर आपको आपके फ्रेंड का अगर फोटो फ्लिकर पे वॉच करना है, ठीक है, तो उसके लिए आप इंटरनेट यूज़ करोगे एंड दैट फॉलोज द सम स्टैंडर्ड स्टेप्स। सो फर्स्ट वन, यू लॉन्च द क्रोम, सफारी और इंटरनेट एक्सप्लोरर, दैट इज़ द वन ऑफ द ब्राउजर यू हैव टू लॉन्च इट। इट कैन बी अ क्रोम, इट कैन बी अ सफारी और इट कैन बी अ आई। सेकेंड वन, सर्च फॉर द फ्लिकर वेबसाइट इन गूगल एंड क्लिक ऑन द लिंक, ठीक है। तो उसके बाद आपको फ्लिकर का जो वेबसाइट है, होम पेज, ठीक है, वो सर्च करना पड़ेगा गूगल में, या आपके पास अगर बुक मार्क्स है किया हुआ फ्लिकर का वेबसाइट, तो आपको उसको
क्लिक करके लॉन्च करना पड़ेगा, ठीक है, दैट इज़ द सेकंड स्टेप। थर्ड स्टेप इज़ टाइप योर यूज़र नेम एंड पासवर्ड एंड क्लिक ऑन लॉगिन, ठीक है। तो वहाँ पे ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा आपको, आपका अकाउंट लॉगिन करना पड़ेगा। फॉर दैट यू नीड द यूज़र नेम एंड पासवर्ड। आफ्टर दैट द फोर्थ स्टेप इज़ लुक एट द पेज एंड क्लिक ऑन द कॉन्टैक्ट लिंक, ठीक है। तो जो लॉगिन होने के बाद जो पेज आएगा उस पर आपको कॉन्टैक्ट्स में जाना है, ठीक है। आफ्टर दैट क्लिक ऑन फ्यू मोर लिंक्स ऑन द पेज थ्रू द लिस्ट ऑफ कॉन्टैक्ट, यू विल सी वन यू वॉन्ट, ठीक है। तो कॉन्टैक्ट्स में आपके जितने भी फ्रेंड्स होंगे उनके कॉन्टैक्ट्स वहाँ पे होंगे, और जिस फ्रेंड का आपको फ़ोटो देखना है, ठीक है, तो आप वहाँ पे सर्च कर सकते हो। देन स्क्रॉल डाउन द पेज लुकिंग फॉर द फ़ोटो यू वॉन्ट एंड देन क्लिक ऑन इट, ओके। तो उस कॉन्टैक्ट पे आपको क्लिक करके उसके बाद जितने भी फ़ोटोज़ वहाँ पे होंगे आपके फ्रेंड के वो आपको दिखेंगे, ठीक है। एंड जो फ़ोटो आपको देखना है देन क्लिक ऑन इट, सो दैट फोटो विल बी अ सीन ऑन द कंप्यूटर। सो दीज आर द स्टैंडर्ड प्रोसीजर, ओके। सो ऑल्दो दीज एक्शंस आर सिंपल फॉर ह्यूमन, दे इन्वॉल्व अ लॉट ऑफ लुकिंग, थिंकिंग, टाइपिंग एंड क्लिकिंग, ठीक है। तो ह्यूमन के लिए ये इजी है दिस स्टेप्स, बट फॉर द कंप्यूटर एट द बैक एंड देर आर डिफरेंट प्रोसेसेस विल बी हैपन फॉर इट। सो कंप्यूटर कैन नॉट लुक एंड थिंक इन द सेम वे बिकॉज द ह्यूमन हैज़ अ इमोशन, दैट्स वाई दिस थिंग्स आर और दिस स्टेप्स आर इजीली अंडरस्टैंड बाय द ह्यूमन बींग, बट द कंप्यूटर इज़ अ कॉम्प्लेक्स प्रोसेस, सो इट कैन बी अ डिफिकल्ट फॉर द कंप्यूटर। सो द ट्रिकी एंड द लेंदी प्रोसेस ऑफ फॉलो द सीक्वेंस ऑफ एक्शंस एंड द रिस्पॉन्डिंग फॉर ईच पेज इज़ लाइकली टू फेल द मोमेंट दैट फ्लिकर स्लाइटली चेंजेस इट्स यूजर इंटरफेस, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस अभी हमने देखा, ठीक है, फ्लिकर का, तो ये जो लेंदी प्रोसेस है, सो इट कंटेन्स द सीक्वेंस ऑफ एक्शंस। तो अभी हमने देखा कि इसमें अलग अलग स्टेप्स है जो हमें फॉलो करने, एंड आफ्टर दैट ईच पेज विल बी रिस्पॉन्ड अकॉर्डिंगली, बट द फ्लिकर स्लाइटली चेंज इट्स यूज़र इंटरफेस, ठीक है। अगर फ्लिकर ने अगर इसमें इंटरफेस अगर चेंज किया तो ये प्रोसीजर थोड़ा अलग हो जाएगा, ठीक है। सो फॉर एग्जांपल इफ़ द फ्लिकर रिवर्ट्स द लॉग इन टू साइन इन, तो यहाँ पे एग्जांपल दिया है, सपोज हमने जो फर्स्ट ऑथेंटिकेशन प्रोसेस में लॉग इन किया था, ठीक है, तो लॉग इन की जगह उन्होंने साइन इन कर दिया, ठीक है, और कॉन्टैक्ट्स की जगह टू फ्रेंड्स, सो ह्यूमन बींग वुड वेरी लाइकली नॉट इवन नोटिस, बट टिपिकली कंप्यूटर प्रोग्राम वुल बी कम्प्लीटली फेल, ठीक है। तो यहाँ पे लॉग इन की जगह अगर फ्लिकर ने साइन इन किया एंड कॉन्टैक्ट्स और कॉन्टैक्ट्स टू द फ्रेंड्स, ओके, तो इस तरह से चेंजेस किए, तो ह्यूमन बींग विल अंडरस्टैंड इट बट द कंप्यूटर विल बी कम्प्लीटली फेल। सो इंस्टेड अ कंप्यूटर कैन वेरी हैप्पीली कॉल अ डिफाइंड कमांड सच एज लॉग इन और गेट पिक्चर, ओके। तो कंप्यूटर के लिए जो स्टैंडर्ड लाइब्रेरी है, ओके, और द कमांड्स है, सो दैट कैन बी डिफाइंड वेरी वेल, सो दैट इट विल वर्क अकॉर्डिंगली। लाइक फॉर लॉग इन इट विल यूजेज द लॉग इन इंस्टेड ऑफ साइन इन, एंड फॉर गेटिंग अ पिक्चर गेट पिक्चर कमांड विल बी यूज। सो दीज आर द सम एग्जाम्पल्स रिगार्डिंग द एपीआई। देन वी स्टार्ट विद द नेक्स्ट टॉपिक दैट इज मैशिंग अप द एपीआईज। सो मैशिंग मीन्स समथिंग क्रिएटेड बाई कंबाइनिंग द एलिमेंट फ्रॉम टू और मोर सोर्सेस, ठीक है। तो एक से ज़्यादा सोर्सेस से कुछ एलिमेंट कंबाइन करके एक टोटल जो मेन एलिमेंट है उसको फॉर्म करना, मीन्स दैट इज़ कॉल्ड एज अ मैशिंग अप द एपीआईज। सो परहैप्स द डेटा यू वॉन्ट इज़ ऑलरेडी अवेलेबल ऑन द इंटरनेट बट इन अ फॉर्म दैट डजेंट वर्क फॉर यू, ठीक है। सपोज आप कुछ डेटा सर्च कर रहे हो, ठीक है, इंटरनेट पे, ठीक है, सो दैट डेटा इज़ ऑलरेडी अवेलेबल ऑन इंटरनेट बट जो फॉर्म में वो अवेलेबल है डेटा, ठीक है, दैट डजेंट वर्क फॉर यू लाइक दैट। सपोज यू सर्च फॉर द आईओटी, ओके, एंड दैट
बेसिक आइडिया रिगार्डिंग दिस आईओटी विल बी अवेलेबल ऑन द इंटरनेट, बट इट इज़ अवेलेबल इन सपोज पीडीएफ फॉर्मेट और इन केस ऑफ पीपीटीज, बट यू वॉन्ट इट इन टू द वर्ड फॉर्मेट, सो लाइक दैट. सो द आइडिया ऑफ मैशिंग अप द मल्टीपल एपीआईज टू गेट अ रिजल्ट हैज़ टेकन ऑफ एंड कैन बी यूज फॉर अ पावरफुल इफेक्ट. सो फॉर एग्जाम्पल यूजिंग अ मैपिंग एपीआई टू प्लॉट द प्रॉपर्टीज टू रेंट और बाय. ठीक है, तो सपोज रेंट एंड बाय प्रॉपर्टीज का अगर कोई साइट है, ओके, सो बाय यूजिंग दिस एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस वी कैन कनेक्ट इट टू द वेब सर्विसेस. लाइक ओ एल एक्स एंड 99 acre प्रॉपर्टीज आर द साइट्स वेयर यू कैन सी द प्रॉपर्टीज फॉर रेंट और बाय. सो दे यूज द एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस. नेक्स्ट वन, शोइंग द ट्विटर ट्रेंड्स ऑन अ ग्लोबल मैप और इन टाइम लाइन और चार्टिंग API. एंड नेक्स्ट वन इज द फ्लिकर्ड, फीचिंग द फ्लिकर इमेजेस दैट आर रिलेटेड टू द टॉप हेडलाइंस रिट्राइव फ्रॉम द न्यूज़पेपर API. ठीक है, तो आप फ्लिकर में भी इमेजेस डाउनलोड या फेच कर सकते हो दैट इज रिलेटेड टू सपोज टूडेज हेडलाइन. सो दैट कैन रिट्राइव द इमेज फ्रॉम द डिफरेंट न्यूज़पेपर्स. ओके, सो दिस फ्लिकर विल फेच द इमेजेस फ्रॉम द लीडिंग न्यूज़पेपर. ओके, सो दिस आर सपोज न्यूज़पेपर वेबसाइट एंड दिस इज द फ्लिकर. ओके, so if you fetch the images in the this Flickr, so the this API will be work as a intermediate. Okay, that will connect the Flickr with the this newspaper website, and this Flickr is fetching the images by using this API, and the image will be downloaded on your computer or on your smartphone like that. So that is the smashing of APIs. Next topic is a scrapping. So scrapping means the action of using computer program to copy the data from website. ठीक है, तो scrapping means computer program से हम कुछ data website से copy कर सकते हैं. ठीक है, so that is called as a scrapping. So the first one is the screen scraping is the process of collecting screen display data from one application and translating it so that another application can display it. ठीक है, तो screen scraping एक टाइप है scraping का, जिसमें आप collecting a screen display data. ठीक है, तो जो भी screen में दिख रहा है आप उसको as a screenshot वहाँ पे ले सकते हैं, यहाँ और उसमें जो data रहेगा screen पे, ठीक है, from one application, and that data will be transmitted to the or display on the another application. Okay, so that is called as a screen scraping. तो इसमें हमने क्या किया कि एक जो application है, suppose it is application one is there, AP one, and second is the AP two application is there. ठीक है, तो application one में screen पे जो भी data है, ठीक है, that data can be we collect or copy it, and that copied data will be paste or put into the this application to screen. So that is called as a screen scraping process. Second point, in many cases companies or institutes have access to the fantastic data but don't want to or don't have the resources of knowledge to make them available on the APIs. ठीक है, तो बहुत सारे companies and institutes के पास जो भी डेटा एंड रिसोर्सेस है, ठीक है, वो अवेलेबल है, बट दे डोंट हैव अ नॉलेज, तो उनको इतना नॉलेज नहीं कि वो किस फॉर्म में या API फॉर्म में वो यूज़र के लिए अवेलेबल कर सके. सो दिस इज नॉर्मली डन टू कैप्चर द डेटा फ्रॉम लीगसी एप्लीकेशन इन ऑर्डर टू डिस्प्ले इट यूजिंग अ मोर मॉडर्न यूज़र इंटरफेस. So here are some examples are given for scraping of the APIs. So the first one is
एंड्रियन हैज स्क्रैप द शिप एआई सिस्टम टू गेट डेटा अबाउट द शिप्स ऑन द रिवर मर्सी एंड दिस इंफॉर्मेशन इज देन ट्वीटेड बाय द हिज अकाउंट। ठीक है, तो इसमें एक एग्जांपल दिया है जिसमें एंड्रियन हैज स्क्रैप द शिप एआई सिस्टम। ठीक है, तो शिप का जो एआई सिस्टम है जिससे शिप का लोकेशन जो है, ठीक है, वो ट्रेस होता है सी में या रिवर में, ठीक है, एंड दैट डेटा और दैट रिलेटेड इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द पर्टिकुलर शिप्स आर देन ट्वीटेड ऑन हिज ट्विटर अकाउंट। ठीक है, तो इसमें क्या किया है, डेटा को स्क्रैप किया है। ठीक है, मीन्स एक सिस्टम से या एक वेबसाइट से डेटा को स्क्रैप करके यहाँ पे ट्विटर अकाउंट पे उसको पोस्ट कर दिया है। ठीक है, सो दैट इज़ अ एग्जांपल ऑफ स्क्रैपिंग। सेकंड वन, द पब्लिक वीप वेबसाइट दैट इज़ www.publicweep.org.uk इज मेड पॉसिबल बाय यूजिंग अ स्क्रैपर टू रीड द हैंसार्ड ट्रांसक्रिप्ट ऑफ यूके गवर्नमेंट सेशन, सो दैट इज़ रिलीज एज अ वर्ड डॉक्यूमेंट। ठीक है, नेक्स्ट वन, विद द रिजल्टेंट डेटा इट कैन बी प्रोड्यूस बोथ ह्यूमन एंड मशीन रीडेबल फीड ऑफ हाउ आवर इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव विल बी वोट। द स्क्रैपर विकी साइट हैज़ अ एक्सीलेंट प्लेटफॉर्म फॉर राइटिंग द स्क्रैपर इन पब्लिक ऑफ डायनामिक प्रोग्राम लैंग्वेज विच कलेक्ट द डेटा इन टू द डेटा टेबल्स, सो इट प्रोवाइड द इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर स्क्रिप्ट दैट यू कुड रन ऑन योर ओन कंप्यूटर और सर्वर बट अलोज यू टू आउटसोर्स द बोरिंग एंड रिपीटेटिव पार्ट्स ऑफ अ स्क्रैपर विकी। सो दीज आर द सम एग्जाम्पल्स आर गिवन रिगार्डिंग द दिस स्क्रैपिंग ऑफ APIs। मीन्स इन शॉर्ट, इन स्क्रैपिंग ऑफ APIs वी कैन कॉपी द डेटा फ्रॉम वन वेबसाइट और फ्रॉम वन एप्लीकेशन एंड दैट डेटा कैन बी मेड अवेलेबल और वी कैन पेस्ट दैट डेटा इन अनदर एप्लीकेशन और इन अनदर वेबसाइट और वी कैन पुट इट टू द फेसबुक और ट्विटर प्लेटफॉर्म और व्हाट्सअप। ओके, सो दैट इज़ कॉल्ड एज अ स्क्रैपिंग। सो नेक्स्ट पॉइंट इज द लीगैलिटीज रिगार्डिंग दिस स्क्रैपिंग। सो द फर्स्ट वन इज द, जैसे हमने देखा कि स्क्रीन स्क्रैपिंग में हम एक एप्लीकेशन या एक वेबसाइट का जो भी डेटा है, ठीक है, उसे कॉपी करके अनदर एप्लीकेशन में या वेबसाइट में हम पुट करेंगे। सो दैट में मेक द टर्म्स एंड कंडीशन ऑफ द वेबसाइट। ठीक है, सो इसमें कुछ लीगल कंडीशंस होंगी क्योंकि हम डायरेक्टली डेटा जो है एक वेबसाइट से कॉपी कर रहे हैं एंड विदाउट गेटिंग द परमिशन एंड वी पेस्ट दैट डेटा इन अनदर एप्लीकेशन और इन अनदर सोर्स। ओके, सो दैट हैज़ सम लीगल प्रॉब्लम्स, सो वी मे ब्रेक द टर्म्स एंड कंडीशन ऑफ द दैट वेबसाइट। ओके, तो हमें उसका परमिशन लेना पड़ेगा और जो भी ओनर है वेबसाइट का, ठीक है, आफ्टर गेटिंग द परमिशन वी कैन कॉपी दैट डेटा फ्रॉम देयर वेबसाइट एंड पुट इन आवर एप्लीकेशन और इन अनदर इंटरफेस। ओके, सो हियर एग्जांपल इज गिवन, गूगल डजंट अलो यू टू स्क्रीन स्क्रैप। ठीक है, तो गूगल के जितने भी एप्लीकेशन या प्रोडक्ट्स है, ठीक है, तो उसका जो डेटा है वो हम एज इट इज़ कॉपी करके यूज़ नहीं कर सकते। ठीक है, बिकॉज इट हैज़ अ ब्रेक्स इट्स टर्म्स एंड कंडीशंस, सो अल्टरनेटिव सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन इज ऑफन आर अवेलेबल। ठीक है, तो बहुत सारे वेबसाइट ओपन सोर्सेस है, ठीक है, मीन्स वहाँ से आप डेटा कॉपी कर सकते हो एंड उसका आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, सो फॉर एग्जाम्पल यू कुड यूज़ द ओपन स्ट्रीट मैप इंस्टेड ऑफ गूगल मैप्स। ठीक है, तो गूगल मैप जो प्रोडक्ट है वो गूगल का है। ठीक है, तो उसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है, मीन्स वी कैन नॉट कॉपी द डेटा फ्रॉम दिस गूगल मैप्स। ओके, सो द ओपन स्ट्रीट मैप इज यूज इंस्टेड ऑफ गूगल मैप, सो दैट इज़ अ ओपन सोर्स अवेलेबल। सो दैट इज़ द एग्जाम्पल ऑफ द लीगलिटीज, ओके, रिगार्डिंग द स्मैशिंग ऑफ द and the scrapping of APIs. Then the next topic is the writing a new API. In that we'll take the example of Clockodilo. For that we can write the API. Then after that next topic is security.
then implementing the API and going further. So these topics are covered under this writing a new API topic. So we start with the next topic, that is writing a new API. So in that, you plan to assemble the data from free or license material you have and process it. ठीक है, तो सबसे पहला स्टेट स्टेप जो है वो हमें असेंबल करना पड़ेगा डेटा, ओके, फ्रॉम फ्री और लाइसेंस मटेरियल. तो जो भी डेटा इंटरनेट पे अवेलेबल है, फ्रीली अवेलेबल है या लाइसेंस वर्जन में अवेलेबल है, ठीक है, तो सबसे पहले वो डेटा हमें कलेक्ट करना पड़ेगा एंड उसे हमें प्रोसेस करना पड़ेगा. सेकंड वन, परहैप्स योर इंटरनेट कनेक्टेड डिवाइसेस कैन पॉपुलेट दिस डेटा. द प्रोसेस ऑफ बिल्डिंग अप योर ओन एपीआई इज एक्सप्लेन विद द एग्जाम्पल प्रोजेक्ट क्रोकोडिलो. ठीक है, तो यहाँ पे हम क्रोकोडिलो का एक एग्जाम्पल लेने वाले हैं एंड फॉर दैट वी बिल्ड अप द एपीआई फॉर इट. दिस इज एन इंटरनेट ऑफ थिंग डिवाइस. ठीक है, तो क्रोकोडिलो जो डिवाइस है दैट इज़ अ आईओटी डिवाइस एंड दैट कैन बी अ हाकिम बिल्ड टू हेल्प हिम टू यूज़ द पोमोडोरो टाइम मैनेजमेंट टेक्निक. ठीक है, तो पोमोडोरो टाइम मैनेजमेंट टेक्निक इसमें यूज़ किया गया है क्रोकोडिलो. ठीक है, द टाइमर और द टेक्निक्स यूज ब्रेक डाउन वर्क इनटू द इंटरवल ट्रेडिशनली 25 मिनट्स इन लेंथ सेपरेटेड बाय शॉर्ट ब्रेक्स. ठीक है, तो यहाँ पे जो है टाइम इंटरवल्स को ब्रेक किया है, मीन सिंपली दिस क्रोकोडिलो एप्लीकेशन विल बी वर्क एज अ टाइमर जस्ट लाइक अ स्टॉप वॉच. ठीक है, तो जिस तरह से स्टॉप वॉच वर्क करता है, जिसमें हम जो काउंटडाउन है टाइमर का, उसे हम ब्रेक कर सकते हैं अलग अलग सेगमेंट में. ठीक है, जस्ट लाइक दैट स्टॉप वॉच, दिस इज द एप्लीकेशन दैट इज अ क्रोकोडिलो, बट दिस क्रोकोडिलो विल बी अ आईओटी डिवाइस. सो इट हैज़ अ ट्रेडिशनली 25 मिनट्स इन लेंथ एंड द सेपरेटेड बाय अ शॉर्ट ब्रेक्स. ठीक है, सो दिज इंटरवल्स आर नेम एज अ पोमोडोरोज. सो द इट इज नोन एज अ टोमैटो इन टू द दिस इटालियन वर्ल्ड. ओके, सो दिस इज द शेप ऑफ अ टोमैटो, सो दैट इज द क्रोकोडिलो. तो सिंपली ये क्रोकोडिलो जो है वो एक स्टॉप टाइमर है, स्टॉप वॉच है सिंपली. ठीक है, बट इट इज अ आई ओ टी डिवाइस. सो क्रोकोडिलो एक्सप्लोर हाउ द इंटरनेट ऑफ थिंग्स माइट हेल्प विथ दैट. ठीक है, तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स का कैसे यूज़ करके हम स्टॉप वॉच डिजिटली बना सकते हैं, सो दैट इज़ द एग्जाम्पल. सो कनेक्टिंग द किचन टाइमर टू द इंटरनेट टू मेक द ट्रैकिंग इजियर वाइल कीपिंग द सिंप्लिसिटी ऑफ फिजिकल ट्विस्ट टू सेट द टाइमर फॉर स्टार्टिंग द क्लॉक एंड शोइंग द प्रोसेस एट टिक्स डाउन. ठीक है, मीन्स सिंपली हम इस स्टॉप वॉच का यूज़ कर सकते फॉर काउंट डाउन पर्पज. ओके, तो यहाँ पे एक एग्जांपल दिया हुआ है किचन टाइमर का. दिस किचन टाइमर इज़ कनेक्टेड टू द इंटरनेट टू मेक द ट्रैकिंग इजियर एंड दैट कीम्स द सिंप्लिसिटी ऑफ द फिजिकल ट्विस्ट टू सेट द टाइमर फॉर स्टार्टिंग द क्लॉक एंड शोइंग द प्रोसेस एज इट टिक्स डाउन. सो क्रोकोडिलो इज़ द इंटरनेट कनेक्टेड टास्क टाइमर. ठीक है, तो क्रोकोडिलो में जो भी डेटा ट्रांसमिट होगा दैट इज़ थ्रू अ इंटरनेट. फॉर दैट वी कैन यूज़ द वाईफाई और आवर मोबाइल फोन. ओके, सो दैट्स वाई दिस क्रोकोडिलो इज़ अ आईओटी डिवाइस. सो द यूज़र कैन सेट द डायल टू नंबर ऑफ मिनट्स एंड द टाइमर टिक्स डाउन अंटिल कंप्लीटेड. तो जिस तरह से स्टॉप वॉच वर्क करता है, ठीक है, तो यहाँ पे दो नॉच होते हैं जो ट्रेडिशनल स्टॉप वॉच है उसमें. ठीक है, मीन्स एक से हम सेट कर सकते हैं, दूसरे से हम रीसेट कर सकते हैं उसको. ठीक है, सो सेम क्रोकोडिलो में भी हम जो डायल है, ठीक है, तो उसे हम सेट कर सकते हैं फॉर अ फ्यू नंबर ऑफ मिनट्स. ठीक है, एंड द टाइमर टिक्स डाउन अंटिल कंप्लीटेड. तो जैसे हमने सपोज 10 मिनट्स का टाइमर यहाँ पे सेट किया है, ठीक है, तो जैसे ही हम उसे सेट करेंगे एंड क्लिक करेंगे, सो यहाँ पे काउंटडाउन जो है स्टार्ट हो जाएगा फ्रॉम 10, 9, 8 लाइक दैट एंड अप टू दिस जीरो. ठीक है, सो दैट द टाइमर विल बी कंप्लीटेड. सेकंड फीचर है क्रोकोडिलो का, इट ऑल्सो सेंड द मैसेजेस टू द एपीआई सर्वर
टू लेट इट नो दैट द टास्क हैज़ बीन स्टार्टेड कंप्लीटेड एंड कैंसल। ठीक है, क्योंकि जैसे हमने देखा कि क्लॉकोडिलो एक डिजिटल इंटरनेट ऑफ थिंग डिवाइस है, ठीक है, जिसमें डेटा जो ट्रांसफ़र होगा दैट इज़ थ्रू अ इंटरनेट, तो हम उसे एपीआई के साथ कनेक्ट कर सकते हैं थ्रू आवर मोबाइल। ओके, तो मोबाइल पे उसका हम ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं एंड थ्रू दैट वी नो द डिफरेंट इवेंट्स दैट कैन बी हैपन इन दिस क्लॉकोडिलो। ठीक है, इस टाइमर हमने कब स्टार्ट किया था, कब हमारा टाइमर कंप्लीट हुआ है। ठीक है, अगर हमें टाइमर कैंसिल करना है सो हम मोबाइल से ही उसे हम कैंसिल कर सकते हैं। ठीक है, और जितने भी इवेंट्स हुए, ठीक है, तो उसका सब डेटा उस एप्लीकेशन में सेव रहेगा। ठीक है, मीन्स कब स्टार्ट हुआ था, कब इवेंट कंप्लीट हुआ है, कब कहाँ पे कैंसिल किया है टाइमर। ठीक है, तो ये सब आप एप्लीकेशन में देख सकते हो। ठीक है, अ नंबर ऑफ एपीआई इंटरेक्शन डील प्रिसाइसली विद द क्लोज फीचर और दोज फीचर्स ऑफ अ फिजिकल डिवाइस। ओके, तो इसमें जो मेन फीचर्स है उसका एक लिस्ट किया गया है। ठीक है, मीन्स स्टार्ट अ न्यू टाइमर। ठीक है, तो जो भी न्यू इवेंट्स होगा, ठीक है, तो उसमें हम टाइमर स्टार्ट कर सकते हैं। मीन्स एट अ टाइम हम अलग अलग इवेंट्स के लिए अलग अलग टाइमर्स यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ठीक है, सपोज यहाँ पे 3 अलग अलग इवेंट्स हैं। ठीक है, सपोज रनिंग के अगर इवेंट है, ठीक है, 3 अलग अलग जगह अगर रनिंग के इवेंट्स है तो उनके लिए हम अलग अलग टाइमर यहाँ पे सेट कर सकते हैं क्लॉकोडिलो में। चेंज द ड्यूरेशन ऑफ एग्जिस्टिंग टाइमर। ठीक है, तो जो टाइमर हमने सेट किया है, सपोज हमें उसमें चेंजेस करना है, सपोज हमने सपोज 10 मिनट्स के लिए फर्स्ट टाइम सेट किया था, ठीक है, बट वी रिक्वायर इट इज़ मॉडिफाइड टू द 15 मिनट, तो हमें 15 मिनट्स उसको मॉडिफाई करना है, सो इट इज़ ऑल्सो पॉसिबल दैट वी कैन चेंज द ड्यूरेशन ऑफ एग्जिस्टिंग टाइमर। नेक्स्ट वन, मार्क टाइमर कंप्लीट। ठीक है, तो जैसे ही इस टाइमर कंप्लीट हो जाएगा ये तीनों में से, ठीक है, तो उसको स्क्रीन पे मार्क कर देगा कि टाइमर वन इज़ कंप्लीटेड, टाइमर टू और टाइमर थ्री इज़ कंप्लीटेड। ठीक है, तो इस तरह से यूज़र को पता होगा कि कौन सा टाइमर कंप्लीट हो गया है। एंड नेक्स्ट वन इज़ द कैंसिल अ टाइमर। ठीक है, तो इन तीनों में से कोई भी टाइमर हम कैंसिल कर सकते हैं। ठीक है, सो दीज आर द फैसिलिटीज अवेलेबल इन दिस क्लॉकोडिलो डिवाइस। देन नेक्स्ट पॉइंट इज सम इंटरेक्शन विथ टाइमर डेटा स्ट्रक्चर आर टू कॉम्प्लिकेटेड टू बी डिस्प्ले ऑन डिवाइस कंसिस्टिंग मोस्टली ऑफ डायल। फॉर एग्जाम्पल एनी थिंग दैट माइट रिक्वायर अ डिस्प्ले और अ कीबोर्ड, सो दोज कुड बी डन थ्रू एन ऐप ऑन योर कंप्यूटर और ऑन फोन। ओके, तो जो भी डेटा रहेगा रिगार्डिंग दिस क्लॉकोडिलो दैट कैन बी अ डिस्प्ले ऑन योर कंप्यूटर इफ़ यूज़ द कंप्यूटर ऐप और इट कैन बी डिस्प्ले ऑन द फोन ऐप। ठीक है, तो क्लॉकोडिलो के दोनों भी वर्जन अवेलेबल है, आप कंप्यूटर पे भी देख सकते हो डेटा लाइव एंड फोन पे एप्लीकेशन इंस्टॉल करके भी वहाँ पे भी आपको जो भी इवेंट्स होंगे लाइव, ठीक है, सो उसका आपको डेटा यहाँ पे शो होगा। सो द नेक्स्ट फीचर इज व्यू एंड एडिट द टाइमर्स नेम डिस्क्रिप्शन एंड नेचुरली द यूज़र मे वॉन्ट टू एबल टू सी द हिस्टोरिकल डेटा। ठीक है, तो जैसे हमने देखा कि क्लॉकोडिलो एक डिजिटल डिवाइस है दैट यूजेज द IoT। ओके, तो उसमें हम जो भी यूज़र है उसका नेम एडिट कर सकते हैं। ठीक है, डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं हम कि कौन सा इवेंट है। ठीक है, तो अलग अलग इवेंट के लिए अलग अलग डिस्क्रिप्शन हम पुट कर सकते हैं टाइमर में, उसे हम एडिट डिलीट कर सकते हैं। जैसे हमने देखा कि उसमें हिस्टोरिकल डेटा सेव होगा एप्लीकेशन में। ठीक है, मींस कब कौन सा इवेंट हुआ था एंड कितना टाइम उसमें लगा, ये सब हिस्टोरिकल डेटा हम एप्लीकेशन से फेच कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है प्रीवियस टाइमर्स इन अ लिस्ट। ठीक है, जो प्रीवियस टाइमर्स है, ठीक है, तो उसका हम लिस्ट यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन में। ठीक है, देयर नेम एंड डिस्क्रिप्शन। ठीक है, तो जैसे हमने देखा कि वी कैन एडिट द नेम्स। ठीक है, तो नेम एंड डिस्क्रिप्शन हम देख सकते हैं अलग अलग इवेंट का क्लॉकोडिलो एप्लीकेशन में, देयर टोटल टाइम एंड वेदर दे आर कैंसल। ठीक है, तो हर इवेंट के लिए जो टाइमर सेट किया होगा, ठीक है, तो कितना टाइम का इवेंट था, ठीक है, अगर कैंसिल किया है वो इवेंट,
तो ये सब डिटेल्स हम क्रोकोडिलो एप्लीकेशन में देख सकते हैं ऑन योर मोबाइल फ़ोन और ऑन अ डेस्कटॉप। तो आज का ये वीडियो लेक्चर हम यही एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम सिक्योरिटी टॉपिक कवर करेंगे रिगार्डिंग दिस क्रोकोडिलो। सो थैंक यू।